If you talk about business organization, if you talk about business organization, there are three types of business organization: sole trader, partnership, and company. Sole trader is basically means that we are having a one man control. It is also known as sole proprietorship, right? Sole trader, one man control, that only one person is basically controlling the business, and he and the business, we treat them, you know, we don't treat them separate actually. उनकी सेपरेट एंटिटी नहीं होती है, यानी मतलब ये कहने का ये है कि लाइबिलिटी, बिजनेस लाइबिलिटी इज अपॉन द शोल्डर ऑफ द ओनर विच इज द सोल ट्रेडर. उसके ऊपर लाइबिलिटी होती है, यानी कि इफ द बिजनेस बिकम इनसॉल्वेंट देन द प्राइवेट स्टेट ऑफ द सोल ट्रेडर विल ऑल्सो बी यू नो सोल्ड आउट, विल ऑल्सो बी लाइबल टू पे ऑब्लिगेशन ऑफ द बिजनेस. So sole trader has his own decision making. He contribute his capital in the business, his own capital in the business. He can maintain secrecy, but the amount of capital is limited, obviously, because there is only one man who is contributing in the business. Partnership mein kya hota hai, when two or more people combine their effort to run the business for the purpose of earning profit by all or by one of them acting for all. उनके मेंबर्स कितने होते हैं? 2 से लेके 20 तक मेंबर्स होते हैं. टू टू 20 मेंबर्स होते हैं पार्टनरशिप के. तो पार्टनरशिप बिजनेस में देर आर पार्टनर्स इन द बिजनेस, दे हैव देयर ओन रिलेशनशिप बिटवीन ईच अदर, देर इज अ पार्टनरशिप एग्रीमेंट बिटवीन द पार्टनर्स through which they will decide their profit and loss sharing ratio. It can be 3:2:1, it can be 2:1. The partnership business mein kya hota, there will be more capital, decision making becomes difficult because we need consent of all the partners. Privacy bhi kabhi kabhi thodi mushkil ho jati hai because at least partners ko to pata hona chahiye, right? Aur ye sab features aap logon ne business mein acche tarike se padhe hue hain. When we talk about the company, the company is a large scale business. When we want more investment, and anybody can invest in the company by purchasing the shares of the company. Those people who purchase the shares of the company, they are called the shareholders and they are the owners of the company. What is share? Share means share in the capital of the company. Total capital of the company is divided into a single unit. Total capital of the company is divided into a single unit, and that is called share. Yani if you want to purchase the shares of a company, you can purchase the shares in multiple form. 10, 20, 30 ki form mein aap purchase kar sakte hain, right? Aap purchase kar sakte hain 100 200 300. Yani ki 123 share aap purchase nahi kar sakte. Shares are always purchased in multiple form. Share hota kya hai? The capital that all the companies needs to be registered under the Companies Ordinance 1984 to the Registrar of Companies. And there is a certain amount which needs to be paid to the registrar, which is known as registration fee. So company ko batana padta hai apna authorized capital pehle. Authorized capital kya hota hai? Nominal capital, registered capital. That is the maximum amount of shares the company can issue. So company ka jo whole capital hai, wo divide hota hai single unit mein. उसे कहते हैं हम शेयर, और उस वैल्यू को हम कहते हैं पर शेयर वैल्यू, फेस वैल्यू, नॉमिनल वैल्यू. शेयर होल्डर्स विल गेट द प्रॉफिट फ्रॉम द कंपनी एंड दैट प्रॉफिट इज कॉल्ड डिविडेंड. सपोज करते हैं कंपनी का शेयर कैपिटल या कैपिटल की शेयर कैपिटल की अमाउंट कितनी है? 1 लाख. और कंपनी के शेयर कितने हैं? 10,000. एक शेयर की प्राइस कितनी होगी? 10. इट मीन्स पर शेयर वैल्यू विच इज फेस वैल्यू is 10. Face value का मतलब है which is written on the face of the share. Share के ऊपर लिखी होती face value. वो कहलाती है face value या per share value. The whole capital of the company is divided into a single unit which is called a share. Suppose करें amount थी capital की 1 लाख और company के जो number of shares हैं वो 10,000 हैं. तो एक share कितना हो जाएगा आपका? $10 का. एक share $10 का है. Company के shares कितने हैं? 10,000 शेयर्स हैं मल्टीप्लाई बाय 10. अमाउंट कितनी आ जाएगी?
1 लाख टोटल अमाउंट वही आ जाएगी आपकी, यानी कंपनी के कैपिटल को आप $10 वाले शेयर्स में कन्वर्ट कर देते हैं। अब देर आर टू टाइप्स ऑफ कंपनीज, पब्लिक लिमिटेड कंपनी एंड प्राइवेट लिमिटेड कंपनी। प्राइवेट लिमिटेड कंपनी कैन इश्यू शेयर्स विद रिलेटिव्स, फ्रेंड्स, दे कैन नॉट बी गिवन टू द जनरल पब्लिक। पब्लिक लिमिटेड कंपनी कैन इश्यू शेयर टू द जनरल पब्लिक, ठीक है जी, इन ऑर्डर टू इंक्रीज द कैपिटल ऑफ द कंपनी। देखो हम जब कैपिटल की एंट्री पास करते हैं तो हम करते हैं कैश टू कैपिटल, लेकिन जब कंपनी में कैपिटल इंट्रोड्यूस होगा तो इसकी एंट्री क्या होगी, बैंक टू शेयर कैपिटल। एंट्री होगी बैंक टू शेयर कैपिटल। यहां पे क्या है वो 1 लाख और 1 लाख। बैंक टू शेयर कैपिटल इज द एंट्री बेसिकली फॉर द इश्यूएंस ऑफ शेयर्स। पब्लिक लिमिटेड कंपनी कैन इश्यू शेयर टू जनरल पब्लिक। जनरल पब्लिक का मतलब है एनी बॉडी कैन परचेज द शेयर। हाउ दे विल परचेज द शेयर, कंपनी के वो जो डेजिग्नेटेड बैंक अकाउंट्स होते हैं, कंपनी जब लॉन्च करती है अपने शेयर पीरियोडिकल्स में, जर्नल्स में, न्यूज़पेपर में, कंपनी अपने शेयर इशू करती है तो लोग शेयर खरीदना चाहते हैं, सारी बात है। लोग क्या करते हैं, लोग जाते हैं, कहाँ जाते हैं लोग, जिस कंपनी में, जिस बैंक अकाउंट में कंपनी का अकाउंट होता है उस बैंक में जाते हैं और उस बैंक में एक शेयर एप्लीकेशन फॉर्म होता है, उस शेयर एप्लीकेशन फॉर्म के थ्रू वो फिल करते हैं शेयर एप्लीकेशन फॉर्म, इन विच यू बेसिकली डिसाइड दैट हाउ मेनी नंबर ऑफ शेयर्स यू आर गोइंग टू परचेज विद द अमाउंट, और आप अमाउंट के साथ वो पैसे उस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ बैंक अकाउंट में जमा करवा देते हैं, राइट, बैंक अकाउंट में जमा करवा देते हैं साथ ही। दैट इज नोन एज बेसिकली शेयर कैपिटल, उसे हम कहते हैं, यानी बैंक अकाउंट में सबमिट करवा देते हैं आप। अब कंपनी की मर्जी है कंपनी शेयर अलॉट करे या ना करे, ये कंपनी की पॉलिसी है। बैलेटिंग हो सकती है, कुरानदाजी हो सकती है, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व की बेसिस पर हो सकते हैं, ये सारी चीजें हो सकती हैं। इसके अंदर तीन कंडीशंस आपकी आती हैं जो कि हम पढ़ते हैं। मैंने आपको क्या बताया है कि कंपनी जब शेयर इशू करती है उसकी एंट्री थी बैंक टू शेयर कैपिटल, कैश टू कैपिटल नहीं होती, क्योंकि कंपनी का शेयर कैपिटल होता है। शेयर क्या है, द होल कैपिटल ऑफ द कंपनी इज डिवाइडेड इनटू सिंगल यूनिट व्हिच इज कॉल्ड शेयर, जो मैंने आपको समझाया है। अब सपोज करो कि एक बंदे के पास 2000 शेयर्स हैं तो कंपनी के शेयर कैपिटल में उसकी अमाउंट कितनी होगी इन्वेस्टमेंट की, 2000 मल्टीप्लाई बाय 10, 20,000 इज द अमाउंट ऑफ कैपिटल विच ही बेसिकली जो उसके पास मौजूद है या वो रखता है उस कंपनी के शेयर कैपिटल में। तो देर आर थ्री टाइप्स ऑफ सब्सक्रिप्शन। एक होती है फुल सब्सक्रिप्शन, उसका मतलब क्या होता है, जितने शेयर आपने इशू किए उतनी आपको रिस्पॉन्स आ गई है, यानी आपने 10,000 शेयर इशू किए हैं और 10,000 लोगों ने आपको एप्लीकेशन दे दी है कि हम कंपनी के शेयर खरीदना चाहते हैं। एक होती है अंडर सब्सक्रिप्शन, आपने 10,000 शेयर इशू किए लेकिन आपको एप्लीकेशन कितनी आई है, 5,000 शेयर की या 8,000 शेयर की, मतलब जितने शेयर आपने इशू किए उससे कम की रिस्पॉन्स आई, ठीक है जी। उसके बाद आपका क्या होता है ओवर सब्सक्रिप्शन, यानी कि आपने 10,000 शेयर इशू किए लेकिन रिस्पॉन्स कितने की आ गई है, आपको 10,000 शेयर इशू किए 10,000 की रिस्पॉन्स आ गई, इसे कहते हैं फुल सब्सक्रिप्शन। 10,000 शेयर इशू किए रिस्पॉन्स कितनी आई है आपको, कितने लोगों ने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके कंपनी के अकाउंट में पैसे जमा करवा दिए, 8,000 लोगों ने। ओवर सब्सक्रिप्शन क्या होगा, 10,000 लोगों ने किया लेकिन एप्लीकेशन कितनी आ गई आपके पास, 12,000 लोगों ने पैसे जमा करा दिए, तो कंपनी ने तो शेयर इशू किए ही 10,000 है, तो 2,000 जो ऊपर एप्लीकेशन आई है उन लोगों को पैसे आपको वापस करने पड़ेंगे क्योंकि आप उन लोगों को शेयर इशू नहीं कर सकते। अभी कंपनी की मर्जी है कंपनी किनको शेयर अलॉट करती है, ज्यादा एप्लीकेशन आया तो फिर वो कुरानदाजी कर सकती है, बैलेटिंग कर सकती है, डिपेंडिंग अपॉन द पॉलिसी ऑफ द कंपनी। तो कंपनी इस तरीके से अपना शेयर कैपिटल जो है वो रिड्यूस करती है। तो हम पढ़ते हैं इसको, कंपनी जो है वो इज फॉर्म्ड बाय द इशू ऑफ शेयर्स एंड हु विल परचेज द शेयर, शेयर होल्डर्स दे आर द ओनर्स ऑफ द कंपनी, दे बिकम द ओनर्स ऑफ द कंपनी, दे विल गेट डिविडेंड। डिविडेंड क्या होता है, प्रॉफिट ऑन शेयर्स, दे विल गेट डिविडेंड ऑन द अमाउंट ऑफ शेयर्स हेल्ड बाय देम इन द कंपनी, उस पर उनको डिविडेंड मिलता है वो जो प्रॉफिट है उसका असल में, लेकिन वो उनके शेयर्स के हिसाब से मिलेगा ना, जिस जिस बंदे के पास जितने इतने शेयर होंगे उस हिसाब से उसको डिविडेंड मिलेगा आपको। तो
कंपनी इज एन ऑर्गेनाइजेशन विच अंडरटेक्स बिजनेस ऑन ए लार्ज स्केल. पब्लिक लिमिटेड कंपनी के शेयर जो है स्टॉक एक्सचेंज से भी आप परचेज कर सकते हैं, दे आर कोटेड इन द मार्केट. लेकिन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के शेयर स्टॉक एक्सचेंज में कोट नहीं होते. तो पब्लिक लिमिटेड कंपनी के शेयर स्टॉक एक्सचेंज में कोटेड होते हैं, आप वहां से भी परचेज कर सकते हैं, डायरेक्टली कोई भी परचेज कर सकते हैं, और उनकी प्राइसेस इंक्रीज और डिक्रीज भी होती रहती है. इट इज ओन्ड बाय इट्स शेयर होल्डर्स हु हैव लिमिटेड लायबिलिटी, दैट इज लायबिलिटीज इज लिमिटेड टू देयर शेयर कैपिटल. तो कंपनी की लायबिलिटी लिमिटेड होती है उसकी शेयर कैपिटल के हिसाब से, यानी जितने आपने शेयर खरीदे हैं आपको, आप सिर्फ उतनी ही अमाउंट के लायबल हैं कंपनी, जब कंपनी के शेयर परचेज करते हैं. यानी आपको सिर्फ कंपनी अगर इंस्टॉलमेंट होती है तो जितनी आपने अमाउंट इन्वेस्ट की हुई उतना लॉस होगा आपको. लेकिन पार्टनरशिप में और सोल ट्रेडर में प्राइवेट स्टेट भी जिम्मेदार होती है लॉस की सूरत में, इंसॉल्वेंसी की सूरत में. ठीक है जी, तो इसकी उनकी लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है. इन किसकी लायबिलिटी लिमिटेड होती है? दे इलेक्ट ए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स फॉर मैनेजिंग द कंपनी. बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आर दोज पीपल हु आर इलेक्टेड बाय द शेयर होल्डर्स एंड दे यूज टू मैनेज द अफेयर्स ऑफ द कंपनी. दे बेसिकली रन द कंपनी बिकॉज दे आर ऑथराइज फॉर दैट. दे गॉट द अप्रूवल फ्रॉम द शेयर होल्डर्स दैट यू आर द डायरेक्टर्स एंड यू आर सपोज टू रन द कंपनी और मैनेज द अफेयर्स ऑफ द कंपनी. देयर आर टू टाइप्स ऑफ कंपनीज, प्राइवेट एंड पब्लिक लिमिटेड कंपनी. मैं बता चुका हूँ. A limited company has a legal entity which is formed by shareholders who are owners of the company and their liability is limited to the extent of shares held by them. ये मैं पहले ही बता चुका हूँ. उनकी liability उतनी होगी जितने shares उन्होंने purchase किए हुए हैं. ठीक है जी. तो company is formed under Companies Ordinance 1984. ये जो legal ordinance है, which raises its capital by issuing shares to its shareholders. Shareholders are owners who invest in the company and their investment become the share capital of the company. उन्हीं के पैसे कंपनी के शेयर कैपिटल में कन्वर्ट हो जाते हैं. अब शेयर क्या होता है जी, पहले बता चुका हूं मैं आपको. इट मींस शेयर इन द कैपिटल ऑफ द कंपनी. कैपिटल ऑफ द कंपनी इज डिवाइडेड इनटू अ सिंगल यूनिट व्हिच इज कॉल्ड अ शेयर. द प्राइस ऑफ द शेयर रिटन ऑन द फेस ऑफ द वैल्यू फेस ऑफ द शेयर इज कॉल्ड द फेस वैल्यू या पर शेयर वैल्यू. द प्रॉफिट हेल्ड ऑन दीस शेयर्स गिवन टू द शेयर होल्डर्स इज कॉल्ड डिविडेंड. जी यहां तक कोई मसला है तो बताएं मुझे. आप ना समझ आ गई आपको? जी सर. जी अनस बताएं, कोई मसला है तो बताएं. चमन आपको समझ आ गई है? बिजनेस में जो पढ़ा आपने वही मैंने तकरीबन बताया, लेकिन फिर भी. जी सर समझ आ गई. ओके ठीक है जी, तो चलते हैं जी. नेक्स्ट आ जाते हैं आपका जी काइंड्स ऑफ शेयर्स. अब शेयर्स की दो काइंड होती है, एक दफा जरा इनको इसको पॉइंट नंबर 4 लिखा हुआ है, सॉरी ऑर्डिनरी शेयर्स और प्रेफरेंस शेयर जो लिखे हुए हैं आपने, एक दफा इनको पढ़ लें फिर मैं इसको दोबारा रिपीट करता हूं, समझाता हूं दोबारा. जी तो देर आर टू टाइप्स ऑफ शेयर्स, ऑर्डिनरी शेयर्स एंड प्रेफरेंस शेयर्स. ऑर्डिनरी शेयर आर इश्यूड टू द दोज शेयर होल्डर्स हु आर ओनर्स ऑफ द कंपनी. दे आर द एक्चुअल रिस्क बीयरर्स. दे विल गेट डिविडेंड इफ द कंपनी इज हैविंग ए प्रॉफिट. इफ द कंपनी इज हैविंग ए लॉस दे विल नॉट गेट एनीथिंग. देयर प्रॉफिट शेयर विल इंक्रीज एंड वेरी अकॉर्डिंग टू द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ द कंपनी. इफ द कंपनी इज डूइंग गुड दे विल गेट मोर डिविडेंड which is profit on share. If the company is not doing good, they will get less dividend. So their dividend is not fixed. Their dividend vary according to the performance of the business, right? According to the financial performance of the company. They are called ordinary dividend. They are the owners of the company, right? They have right to vote. They have working right. Or in case of insolvency, agar business khatam ho raha ho, band ho raha ho, bankrupt ho raha ho,
उनको सबसे एंड पे पे किया जाता है, दे विल नॉट गेट द इन्वेस्टमेंट बैक, रादर दे विल बी पेड एट द एंड. सो मे बी दे विल गेट द इन्वेस्टमेंट बैक टू सम एक्सटेंट, और मे बी दे विल नॉट गेट एनीथिंग आउट ऑफ इट, इट इज पॉसिबल. दूसरे किस्म के शेयर होते हैं प्रेफरेंस शेयर्स. तो नाम से ही जाहिर है, प्रेफरेंस का मतलब है प्रेफर करना, हम इनको प्रेफर करते हैं. दे विल गेट डिविडेंड बिफोर एनी डिविडेंड इज गोइंग टू, बिफोर एनी डिविडेंड इज पेड टू ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स. जी तो आगे देखते हैं हम, प्रेफरेंस शेयर्स का मतलब क्या है. दे आर प्रेफर्ड, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स आर दोज शेयर होल्डर्स, इन्होंने भी कंपनी के शेयर परचेज किए होते हैं, बट दे विल गेट ए फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड, यानी दे विल गेट ए फिक्स्ड अमाउंट ऑफ डिविडेंड एवरी ईयर. आइदर द कंपनी इज हैविंग ए प्रॉफिट और कंपनी इज हैविंग ए हायर प्रॉफिट और लोअर प्रॉफिट, दे विल गेट देयर डिविडेंड. दे आर नॉट द एक्चुअल रिस्क बीयरर्स because they are getting fixed rate of dividend before any dividend is paid to ordinary shareholders. यानी ordinary shareholders को dividend देने से पहले आपको preference shareholders को dividend pay करना पड़ेगा, तभी तो उनका नाम preference shareholders है, because they have been given preference in comparison to ordinary shareholders. They will get dividend before any dividend is paid to ordinary shareholders. They have voting right, working right, but in case of insolvency they will not get their investment back. Preference shares क्या होते हैं? They are also part of equity, but they receive a fixed rate of dividend before payment of dividend to ordinary shareholders. देखा? उनको fixed dividend आपको pay करना पड़ेगा. Ordinary shareholders को dividend देने से पहले आप preference shares को dividend pay करेंगे. They have no voting right, they have no working right, and they will get dividend at a fixed rate given in the question. Question में fixed rate दिया होता है 5%, 2%, उतना वो dividend receive करते हैं. आगे चलते थोड़ा सा. आवाज आ रही थी मेरी? जी सर. कहां तक मैंने पढ़ाया था? ऑर्डिनरी शेयर प्रेफरेंस शेयर के बारे में बता दिया था ना मैंने कि नहीं सर? आप ऑर्डिनरी शेयर जो बता रहे थे वो कट गया था. मुझे लगा मेरा हाथ लगा ना वो माइक बंद हो गया था. खैर जी, तो ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स क्या होते हैं? ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स आर दोज शेयर्स शेयर होल्डर्स जिनको हम हु आर द रियल रिस्क बीयरर्स एंड दे विल गेट देयर प्रॉफिट आफ्टर पेमेंट ऑफ डिविडेंड टू द प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स. यानी दे विल देयर द रिस्क, दे आर द ओनर्स ऑफ द कंपनी, दे हैव वोटिंग राइट, वर्किंग राइट, एंड दे विल गेट dividend yani profit on shares according to the performance of the company. Their dividend fluctuate with the profit. Zyada hoga company progress ke hisab se, zyada hoga to zyada profit milega, kam hoga to kam milega. Preference shareholders kya hote hain? Ye bhi equity ka hissa hi hote hain, but they will receive a fixed rate of dividend, but and they will get dividend before any dividend to or paid to ordinary shareholders. Yani agar 5% dividend hai preference shareholders ka, to pehle aap unko dividend pay karenge, jo baki paise bachenge वो बारी किसकी आएगी? ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स की. जैसे कि सपोज करता हूं मैं यहां पर कि आपके प्रेफरेंस शेयर होल्डर जो है वो आपके हैं 20,000 के और उनको डिविडेंड हमने पे करना है कितना? 5%. तो आप 20,000 का 5% निकालेंगे, ये आ जाएगा 1,000. ये आपको पे करना पड़ेगा, 1,000 आपको पे करना पड़ेगा, राइट? ये पर पे करने के बाद जो अमाउंट होगी वो मिलेगी किसको? अगर बचेगी तो ऑर्डिनरी शेयर होल्डर को डिविडेंड पे किया जाएगा, अदरवाइज ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स विल नॉट गेट एनीथिंग आउट ऑफ इट. ठीक है जी, हम आगे देखते हैं. They receive fixed rate of dividend before any payment of dividend to ordinary shareholders. They have no voting right. They will get dividend at a fixed rate given in the
क्वेश्चन, इनको ना वर्किंग राइट होता है ना वोटिंग राइट होता है, इक्विटी का हिस्सा तो होते हैं क्योंकि इन्होंने फिक्स डिविडेंड लेना होता है बिजनेस से, यानी कि फिक्स प्रॉफिट लेते हैं आप, ये उसकी परसेंटेज क्वेश्चन में दी होती है आपको, जैसे कि मैंने बताया था। ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स की परसेंटेज भी हो सकती है, लेकिन उनका डिविडेंड की परसेंटेज वेरी करती रहती है, चेंज होती रहती है प्रॉफिट के हिसाब से, कंपनी की प्रोग्रेस के हिसाब से, कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस के हिसाब से। तो हम देखते हैं, इसको पढ़ लेते हैं हम पहले। प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स क्या होते हैं? दे शेयर होल्डर्स, दीज शेयर होल्डर्स रिसीव फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड एज सजेस्टेड बाय देयर नेम, फॉर एग्जांपल 6% प्रेफरेंस शेयर्स, ठीक है। दे हैव टू बी पेड डिविडेंड बिफोर द ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स, दे हैव नो वोटिंग राइट और से इन द मैनेजमेंट, इन केस ऑफ लिक्विडिटी दे आर पेड बिफोर ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स। लिक्विडिटी का मतलब क्या है? अगर बिजनेस क्या हो रहा हो, खत्म हो रहा हो, तो उनको सबसे पहले पे किया जाता है, यानी कि ऑर्डिनरी शेयर होल्डर को आप पहले पे करेंगे और प्रेफर्ड शेयर होल्डर को आप पहले पे करेंगे, और बाद में बारी आई किसकी? ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स की बारी आएगी। जारी बात है, जब बिजनेस खत्म हो रहा होगा, क्लोज हो रहा होगा, तो आपको पेमेंट तो करनी है ना डिविडेंड्स की, तो पहले प्रेफर्ड शेयर होल्डर्स को मिला दिया जाएगा, फिर बारी आएगी ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स की। आगे देखते हैं ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स क्या होते हैं। दे आर द रिस्क बियर्स और ओनर्स ऑफ द कंपनी, द रेट ऑफ डिविडेंड to them fluctuates according to the financial performance of their company. बता चुका हूं मैं, they are the last one to be given a dividend and in case of bankruptcy they are the last one to be paid and their liability is limited to the extent of shares held by them. उनका voting right भी होता है और उनका working right भी होता है, और वो board of director भी choose करते हैं। तो उनको dividend मिलेगा जब सबसे end पे, अगर business खत्म हो रहा हो, bankruptcy insolvency हो रही हो, तो पहले हम ट्रेड पेबल्स को पे करेंगे, फिर हम अपने क्रेडिटर्स को पे करने के बाद प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देंगे, उसके बाद बारी आएगी ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स की। हो सकता है उन्हें कुछ भी पैसे वापस ना मिले, ठीक है जी। अब आती है बारी कम्युलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स की, बात करते हैं नॉन कम्युलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स की बात करते हैं, ये क्या होते हैं। देखिए, अगर आपका इस साल का प्रॉफिट जो है, मैं एग्जाम्पल देकर समझाता हूँ, इस साल का प्रॉफिट आपको हुआ है 500 का, ठीक है जी। अब आपने प्रेफरेंस डिविडेंड कितना पे करना है एग्जांपल के हिसाब से? 1000। आपको प्रॉफिट तो कम है, तो आप 500 का डिविडेंड पे कर देंगे इफ द प्रॉफिट इज इनसफिशिएंट टू मेक फुल पेमेंट टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, दे विल गेट देयर डिविडेंड फ्रॉम द नेक्स्ट ईयर प्रॉफिट, देयर डिविडेंड विल बी कैरी फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट ईयर, यानी उनको अगले साल के प्रॉफिट में से डिविडेंड पे करना पड़ेगा। इसे कहते हैं कम्युलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स। कम्युलेटिव प्रेफरेंस का मतलब ये है कि देयर डिविडेंड इज गोइंग टू अक्यूमुलेट इफ नॉट पेड, एंड दे आर सपोज टू बी पेड फ्रॉम द नेक्स्ट ईयर डिविडेंड इन एरियर्स। उसको बकाया जात में अगले साल डिविडेंड पे करना पड़ता है आपको। तो देखने पढ़ लेते हैं, दे आर एंटाइटल्ड to receive dividend in arrears from the next year profit if the current year profit is insufficient to make payment of preference dividend in full. अगर preference dividend हम full pay नहीं कर सके, तो आपके अगले साल के profit में से बकाया जात जो रह जाएंगे preference dividend के, वो pay करने पड़ेंगे। Non-cumulative preference shares में क्या होता है कि अगर आपका प्रेफरेंस शेयर्स 1,00,000 के, 20,000 के थे और 5% प्रेफरेंस डिविडेंड था आपका, तो आप प्रेफरेंस डिविडेंड पे करेंगे कितना? 500 प्रॉफिट है आपका, तो आप 500 पे करेंगे और आपका प्रॉफिट खत्म हो जाएगा, तो बाकी 500 आप पे नहीं करेंगे, यानी अगले साल के प्रॉफिट में से डिविडेंड पे नहीं किया जाएगा। जितना प्रॉफिट होगा उतना डिविडेंड पे कर देंगे, जो नहीं पे किया जाएगा वो गया। इसे कहते हैं नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स। अक्यूमुलेट करने का मतलब होता है इकट्ठा करना। क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स में डिविडेंड हर अगले साल, अगर पिछले साल डिविडेंड पूरा अदा नहीं कर सके प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को, तो वो नेक्स्ट ईयर ट्रांसफर होता जाएगा, अगले साल के प्रॉफिट में से पे करना पड़ेगा। लेकिन नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स में जितना प्रॉफिट है उतना डिविडेंड पे कर देंगे, और अगर प्रेफरेंस डिविडेंड पूरा 1,000 पे नहीं कर सक रहे, अगले साल के प्रॉफिट में से डिविडेंड पे नहीं किया जाएगा। इसे कहते हैं नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स। वो मैंने ये दोनों समझा दिए हैं आपको, ठीक है जी। अब बात करते हैं डिबेंचर्स की।
डिबेंचर जो है वो क्या होते हैं। अच्छा कल जो है ना वो मैं आपकी क्लास शायद नहीं ले सकूंगा, तो कल मोस्ट प्रॉबली मैं आपकी क्लास रात 10 बजे ही लूंगा, क्योंकि कल मैंने जाना है कुछ शहर से बाहर, तो कल क्लास में रात 10 बजे लूंगा आपकी, वो मैं आपको मैसेज कर दूंगा। वैसे 10 बजे इशू तो नहीं है ना आपको, कल के लिए करना पड़ेगा क्योंकि मैं कल अवेलेबल ही नहीं हूँ दिन में ना, इस वजह से। और हम कोशिश करेंगे कि हम इन क्लासेस को फिर वीकेंड्स पे कोशिश करेंगे शिफ्ट कर दें, अगर 3:20 पे आपको मुश्किल होती है तो। लेकिन कल के लिए तो मैं बता दिया आपको कि 10 बजे क्लास हम कर लेंगे, और एक क्लास हमारी मिस हुई थी तो वो भी हम एडजस्ट कर लेंगे, कोई मसला नहीं, किसी दिन सैटरडे या संडे वाले दिन एडजस्ट कर लेंगे कोई। अच्छा डिबेंचर क्या होते हैं? डिबेंचर होल्डर्स क्या होते हैं? दे आर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी, दे आर लोन सर्टिफिकेट इशूड बाय द कंपनी टू ट्रेड पेबल्स हु गिव ए लॉन्ग टर्म लोन टू इट। यानी अगर आपने किसी से, जैसे बैंक लोन है, डिबेंचर्स इज एन एक्नॉलेजमेंट ऑफ ए डेट, ठीक है जी, विच इज गिवन बाय द कंपनी टू अनदर कंपनी, ठीक है जी, और दूसरी कंपनी जो है वो डेट, वो डिबेंचर इशू करती है, इट्स ए पेपर ऑन विच इट इज रिटन दैट वी आर सपोज टू मेक द पेमेंट बैक टू द बिजनेस टू द कंपनी फ्रॉम विच द लोन और डिबेंचर्स टू विच द डिबेंचर्स हैव बीन इशूड। तो ये एक तरह की लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी है, ट्रेड पेबल्स हैं असल में, क्योंकि आपने पैसे वापस करने होते हैं। लेकिन क्योंकि ये डिबेंचर्स आप लेते हैं लोन 10 साल के लिए, 5 साल के लिए, तो एक हर एक साल बाद आपको इस पर इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा। तो दे हैव नो वोटिंग राइट इन और से इन द मैनेजमेंट, अ फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट इज पेड टू देयर टू देम इरिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट द कंपनी इज मेकिंग ए प्रॉफिट और लॉस। आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करना पड़ता है, इसके बावजूद कि कंपनी प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। यानी आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ता है इसके ऊपर, फिक्स अमाउंट आपको पे करनी पड़ती है, इसका प्रॉफिट लॉस से कोई ताल्लुक नहीं, आपको पे करना ही है, क्योंकि ये ट्रेड पेबल्स है ना, एक तरह से लोन है ना, लॉन्ग टर्म लोन है, नॉन करंट लाइबिलिटी में आ जाएगा ये बेसिकली, ठीक है जी। हमारी ये डिबेंचर्स हमारी नॉन करंट लाइबिलिटी होती है। सर बैंक लोन और डिबेंचर में क्या फर्क है? देखो डिबेंचर्स आर इशूड बाय द कंपनी, कंपनी एक प्रूफ के तौर पे एक स्लिप ऑफ पेपर देती है जिसपे लिखा होता है, एक्नॉलेजमेंट देती है कि हम आपको ये पैसे वापस कर देंगे 10 साल बाद, 5 साल बाद, और उस पर आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ता है पर एनम के हिसाब से हर साल, वो तो लोन पे भी करना पड़ता है वैसे। फिर आपकी होती है जी जनरल रिजर्व और रिटेन्ड अर्निंग्स, ऑल द प्रॉफिट्स आर नॉट डिस्ट्रीब्यूटेड एज डिविडेंड, सम पार्ट ऑफ द प्रॉफिट इज केप्ट असाइड फॉर फ्यूचर एक्सपेंशन ऑफ द बिजनेस, फॉर फ्यूचर ग्रोथ ऑफ द बिजनेस, फॉर रिप्लेसमेंट ऑफ एसेट, फॉर इम्प्रूवमेंट ऑफ एसेट, फॉर रिपेयर्स, उसे कहते हैं हम जनरल रिजर्व। प्रॉफिट में से पैसे निकाल लेते हैं, प्रॉफिट को कम कर देते हैं और जनरल रिजर्व में पैसे डाल देते हैं, रिजर्व के तौर पर पैसे आपके वहां बढ़ जाते हैं कॉन्टिजेंसीज के लिए। उसके बाद रिटेन्ड अर्निंग्स क्या होती है? All the profits are not distributed. The balance of profit left with the company, which is kept aside and called carry forward next year. This is known as retained earnings at the end of the year or undistributed profit. यानी ऐसा profit जो आप shareholders में dividend के तौर पर तकसीम नहीं करते, बल्कि आप उसे retained earnings के तौर पर रख लेते हैं अपने पास। यानी कंपनी सारा प्रॉफिट जो है, सम पार्ट ऑफ द प्रॉफिट इज रिटेन्ड बाय द कंपनी फॉर फ्यूचर कॉन्टिजेंसीज, कॉल लिखा हुआ है कैरी फॉरवर्ड असल में, उसे कहते हैं रिटेन्ड प्रॉफिट जी। उसके बाद ये सिमिलैरिटीज कंपैरिजन है, ये आपने खुद पढ़ने है, थ्योरी है ना इसकी, ये आपने पढ़ लेनी है। उसके बाद ये फॉर्मेट है स्टेटमेंट ऑन चेंजेस इन इक्विटी का, हमने असल में ये बनानी है, ऑर्डिनरी शेयर कैपिटल, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, शेयर प्रीमियम, रिवैल्यूएशन रिजर्व, जनरल रिजर्व, रिटेन्ड अर्निंग्स, इसको हमने बेसिकली बनाना है। ये फॉर्मेट है उसका जो आपको याद करना पड़ेगा, ये आपको समझना पड़ेगा, ये आपको बार बार इसको देखना है और करना है, इसको बाद में हम करते हैं, पहले बताएं पीछे कोई मसला है तो वो बताएं, मुझे समझ आ गई है, जो प्रॉब्लम है तो बताएं, मैं दोबारा रिपीट करता हूँ। ये आपने पढ़ना है, जो क्वेश्चन लिखे हुए हैं ना सिमिलैरिटीज डिफरेंस, ये आपने पढ़ने हैं, बताएं इसमें कोई मसला है आते तो मुझे बताएं ताकि मैं दोबारा रिपीट कर दूं। सर डिबेंचर्स रिपीट कर दें जी। डिबेंचर जो होते हैं दे आर द रिस्क बीयरर्स, सॉरी डिबेंचर्स क्या होते हैं? डिबेंचर एक तरह के ट्रेड पेबल्स हैं, लोन बैंक लोन, आपने किसी से उधार पैसे लिए, कंपनी ने एक और कंपनी से पैसे उधार लिए,
तो कंपनी उसे डिबेंचर इशू कर देती है। और डिबेंचर का जो वर्ड है ना, असल में कंपनी अकाउंट्स के टॉपिक में ना टेक्निकलिटीज वर्डिंग्स की है, कॉन्सेप्ट की नहीं है। वर्ड जो है वो तंग करते हैं। तो डिबेंचर को जब आप बैंक लोन ट्रीट करोगी, दिमाग में रखोगी, तो फिर प्रॉब्लम नहीं होगी। पर डिबेंचर तो प्रॉब्लम करेंगे ना हमेशा, सर ये क्या चीज है लिखा हुआ मैंने, देखें, दे आर लोन सर्टिफिकेट इशूड बाय द कंपनी टू ट्रेड पेबल्स। हमारे ये ट्रेड पेबल्स हैं, हम कागज पर लिख कर देते हैं कि ये पैसे जो हमने आपसे उधार लिए हैं 10 लाख रुपया, ये हम आपको 5 साल बाद वापस कर देंगे। तो वो लोन बेसिकली लाइबिलिटी है। अब फिक्स हु गिव ए लॉन्ग टर्म लोन टू इट, जो कंपनी लॉन्ग टर्म लोन देती है आपको, उसको हम वो डिबेंचर इशू करते हैं, जो कि एक सबूत है, प्रूव है कि आपने इस कंपनी से पैसे वसूल किए हुए जो आपने वापस भी करने हैं, राइट। तो फिक्स उस पर आपको फिक्स इंटरेस्ट देना पड़ता है पर एनम के हिसाब से, पर ईयर के हिसाब से। वो आप पे करते हैं फिक्स इंटरेस्ट जो आपको पे करना पड़ेगा हर साल, और इसका कोई ताल्लुक नहीं प्रॉफिट हो रहा है लॉस हो रहा है, ये एक लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी है। तो डिबेंचर्स बेसिकली लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी के तौर पर हम ट्रीट करते हैं इसको। ठीक है सर जी, समझ आ गई यहाँ तक आपको? जी पूछने पूछने, अगर और कोई प्रॉब्लम है तो आप पूछ सकते हैं, मैं दोबारा ट्वीट करता हूँ, कोई मसला नहीं है। वो जरा टेक्निकल वर्ड यूज किए जाते हैं इसके अंदर। जी बताएं आप प्रॉफिट में से कुछ पैसा निकाल कर साइड पर रख लेते हैं ताकि फ्यूचर में ग्रोथ, बिजनेस की फ्यूचर एक्सपेंशन के लिए, ग्रोथ के लिए, इम्प्रूवमेंट के लिए, रिपेयर के लिए, रिप्लेसमेंट ऑफ एसेट के लिए आप ट्रांसफर का पैसे निकाल लेते हैं प्रॉफिट में से और जनरल रिजर्व में ट्रांसफर कर देते हैं। उससे क्या होता है, जनरल रिजर्व में पैसा बढ़ जाता है और प्रॉफिट जो है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। रिटेन्ड अर्निंग्स का मतलब क्या होता है? रिटेन्ड अर्निंग्स का मतलब, रिटेन का मतलब होता है रोक लेना, रिटेन्ड बाय द, आई हैव बीन रिटेन्ड, यानी हमने कुछ पैसे रोक लिए। तो ऑल द प्रॉफिट कंपनीज के अंदर, कंपनी अपना सारा प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर देती डिविडेंड के तौर पर, कुछ प्रॉफिट कंपनी जो है वो अपने पास ही रखती है और वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं करती, यानी डिवाइड नहीं करती शेयर होल्डर्स में, उसे हम कहते हैं रिटेन्ड अर्निंग्स। और ये भी प्रॉफिट ही असल में, लेकिन ये प्रॉफिट का वो हिस्सा है जो आपने डिविडेंड के तौर पर शेयर होल्डर्स में बांटा नहीं है। सर रिटेन्ड अर्निंग का यूज क्या है? जिस तरह जनरल रिजर्व तो हम इंप्रूवमेंट के लिए यूज करते हैं, तो रिटेन्ड अर्निंग हमारी कहाँ यूज होती है, हम किस लिए? अर्निंग्स आर यूज्ड टू पे डिविडेंड्स। डिविडेंड जो रिटेन अर्निंग में से पे किया जाता है, उसके अलावा कोई लॉसेज हो आपको वो रिटेन अर्निंग में से आप यूज कर सकते हैं। उसकी कॉन्टीजेंसीज हो, कॉन्टीजेंसीज क्या होती है, नागहानी सूरत हाल, आपको यानी कि कोई ऐसा लॉस हो जाए जो अचानक हो जाए, तो रिटेन अर्निंग्स हमें उसको क्या करेगा, उस लॉस को पूरा करेगा और हमें उस क्लाइमेटी से या उस प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन से बाहर निकालेगा। इट्स ए क्वेश्चन जी सर, क्वेश्चन व्हेन देयर इज गोइंग टू बी अ लॉस बिकॉज ऑफ एनी रीजन, कंपनी बड़ी होती है ना सर में, लार्ज स्केल बिजनेस है, तो कंपनी अपना सारा प्रॉफिट जो है वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर देती है, जिवन है कुछ वो साइड पे रख लेती है। जी सर, उसे हम कहते हैं रिटेन्ड अर्निंग्स। तो एक बात याद रखिए, सब आपने बिजनेस में पढ़ा हुआ है, आपको पता है बिजनेस में मौजूद है फाइनेंस के पोर्शन में। अगर आपने फाइनेंस का पोर्शन पढ़ लिया है तो आपको ये पता होना चाहिए, अगर नहीं पता तो फिर इसका मतलब आपको सही पढ़ाया नहीं है टीचर ने, क्योंकि उसमें काफी डिटेल में है बिजनेस में। सर अभी तक फाइनेंस पूरी नहीं आती ना जी, सर अभी कवर नहीं किया फाइनेंस सेक्शन। अच्छा, फाइनेंस का से नॉर्मली पहले पढ़ा देते हैं टीचर्स, नॉर्मली फाइनेंस जो है वो पहले पढ़ा देते हैं। अनस आपने पढ़ लिया है सरसन से? सर वो क्लास में नहीं है। क्लास में ही नहीं है सर, उसका डिस्कनेक्ट हो गया मेरा ख्याल है, पहले भी हो गया। अच्छा, चलिए बस ठीक है, यहाँ तक हमने कंप्लीट करना था, हमने कर लिए। अब इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम इससे आगे चलेंगे क्वेश्चंस की तरफ अपने, लेकिन जो नीचे लिखा है वो आपने पढ़ना है सारा,
उसका क्लास रात 10 बजे में लूंगा, ऑर्निशियस डिबेंचर सिमिलैरिटीज ये सब आपने पढ़ना है और इसको याद भी करना है, याद कर लेंगे तो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि थ्योरी इसकी आती है ना, क्वेश्चन में थ्योरी पूछता है वो, जितनी मैंने लिखी उतनी ही पूछता है, तो उतनी काफ़ी है। ठीक है जी, तो थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। अब आप क्लास लें अपनी अगली, या जो भी आपने अपना काम करना है, इसको दोबारा घर में रिवाइज जरूर कीजिएगा, ताकि कल जब हम क्वेश्चन करें तो उसमें आपको प्रॉब्लम जो है वो ना पेश हो। सिर्फ आप ना आप ही क्लास में हो? हाँ सर, अभी चमन ने भी 1 सेकंड पहले छोड़ा। अच्छा, 1 सेकंड पहले छोड़ा, चलो सही है, ठीक है, ओके। हेलो।